हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक वो मेज़रमेंट कप का रिव्यू करने वाली हूँ। ये हमने फ्लिपकार्ट से मंगवाई है। मैं ये छोटा स्पून लिया है और ये बड़ा पैकेट है। साथ में हमें ब्रश और स्पैचुला भी मिला है, पर ये बहुत ही छोटा है। और ये है मेज़रमेंट कप, इसमें 6 आया है और ये 5 है छोटा वाला। अलग अलग कलर का हमने ऑर्डर दिया है, पर ये मुझे उतना पसंद नहीं आ रहा है, पता नहीं क्यों। देखने में ये सब पुराना जैसा लग रहा है। और स्पैचुला जो है ये सबसे बड़े साइज का है। उसके बाद ये है, उसके बाद ये इसी तरह 5 दिया हुआ है मेज़रमेंट कप। ये जैसे 1/4 टीस्पून हम लोग बोलते हैं, वो सब मेज़रमेंट करने के लिए दिया हुआ है। इसमें वॉल हैंगिंग भी दिया हुआ है, आसानी से हम इसे कहीं भी हैंग कर सकते हैं। देखिए, ये स्पैचुला अच्छा नहीं है। ये जैसे ही आप कोई चीज़ पे स्प्रेड करोगे ये निकल जाता है उसका। इसीलिए हम लोग इसको क्या करें समझ नहीं आ रहा है। इतने छोटा सा सामान को लौटाने में अच्छा नहीं लग रहा है, पर देखिए ये निकल जा रहा है, आसानी से निकल जा रहा है। ये देखिए, ये हल्का सा हम लोग तवे पे अगर कुछ डाल के इसको जैसे लगाएंगे तो ये स्पैचुला उसी पे रह जाएगा। कोई फ़ायदा ही नहीं इसको लेने का। क्वालिटी इसकी बहुत पुअर है। ब्रश ठीक है। ये देखिए, हमारे सारे के सारे मेज़रमेंट कप और स्पून एक साथ है। ये हमने फ्लिपकार्ट से बाय किए थे। इसका कॉस्ट 153 रुपीज़ था और इसका डिलीवरी चार्ज 42 रुपीज़ था। सब मिला के हम लोग को 195 रुपीज़ में आया ये। तो ठीक है, फिर आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। थैंक यू, बाय बाय।